नबी के नाम का तोहरा जरूर निकलेगा। माशाल्लाह, नबी के नाम का तुगरा जरूर हैं आप वहीं। जितने लोग भी हैं माशाल्लाह हुसैनी हैं, और जहाँ हुसैनी होते हैं वहाँ कमी और ज़्यादा से फ़र्क नहीं पड़ता है कि नहीं? इजाज़त है पढ़े हम माशाल्लाह। देखिए ये लोग जो जा चुके थे वो लौट के आ रहे हैं इंशाल्लाह। बड़ी अच्छी महफिल आपके उलमाए किराम ने यहाँ की सजाई है, और आपने बड़ी मेहनत से सजाई है, इसका ख्याल रखें आप। मतलब पढ़ता हूँ, सुने कि नबी के नाम का तोहरा जरूर निकलेगा, हमारे दिल में मदीना जरूर निकलेगा। नबी के नाम का तोहरा जरूर निकलेगा, हमारे दिल में मदीना जरूर निकलेगा। अगर नबी के दीवानों की बात निकली है, अगर नबी के दीवानों की बात निकली है, तो फिर बेलाल का किस्सा जरूर निकलेगा। वाह वाह वाह। तो मैं एक मतलब पढ़ने जा रहा हूँ। एक मर्तबा हर एक आदमी कह ले सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। जी जी, मैं समझ रहा हूँ आप किन का इंतजार कर रहे हैं। आने दे आने दे। वही मंजर जिसे मैंने पहले कहा था, दस्तार बंदी का मंजर। आपने 10 रुपए, 20 रुपए, 50 रुपए, 1 किलो 2 किलो अनाज इस तरह से दे करके आपने मरकज़ अहले सुन्नत अशरफिया को जो आपने नवाजा था, उसके बदले में आपका ये इदारा आज हुफ़ाज़ कुरान की सूरत में तोहफ़ा पेश करने जा रहा है। वही काफ़िला, खूबसूरत काफ़िला मेंबर शरीफ पे आ रहा है। मेरे दोस्तों, मैं चाहूँगा कि आपके बीच से कोई खड़ा होकर के उनका इस्तकबाल करे। कोई एक आदमी नारा लगाए आपके बीच से खड़ा होके, है माशाअल्लाह। अल्लाहु अकबर। या रसूल अल्लाह, या रसूल, जिंदाबाद जिंदाबाद। मामू मामू आपके पीछे, आपके पीछे आगे ये वो बच्चे हैं जिन्होंने 30 पारे कुरान को अपने सीने में महफूज कर सुभान लिया। अल्लाह सुभान अल्लाह। इन्हीं में से आने वाले कल में कोई मुफ्ती तंजीलुर रहमान है। क्या बात है। इन्हीं में से कोई आने वाला कल मुफ्ती अल्तमश साहब है। वाह वाह वाह। इन्हीं में से कोई शायद जगह नसीम शहर भी निकले। जिंदाबाद। पूरा मजमा झूम कर कह दे सुभान अल्लाह। मैं यहाँ से एक मतलब पढ़ता हूँ, सुने। बहुत अच्छे। एक मर्तबा कह लें सुभान अल्लाह। आवाज बुलंद नहीं हो पा रही है, तबीयत बनाए तो अशार पढ़ो, कह दे सुभान अल्लाह। मैं मतलब पढ़ता हूँ, सुने कि जिंदा रहने को जिस्म से जैसे